नमस्कार। इस वक्त की सनसनीखेज खबर आ रही है कि तस्वीर में दिख रहा ये शख्स जो पहले बड़ा अमीर हुआ करता था, पर चालान ने चलाया ऐसा चक्कर के उसे अपनी बाइक से हाथ धोना पड़ा। बाइक क्या, घर बार जो था वो भी ना रहा। आजकल ये शख्स उसी सड़क की फुटपाथ पे पाया जाता है जहां पे इसका चालान कटा था। जितना भी जुल्म कर ले खुदा, पर चालान ना काटे।